Hello students, welcomes you all in online classes by Mount Lucky Academy Secondary School, Balotra. Nutrition in animal. In earlier session we have already done about the stomach and the esophagus. Today we are going to start with the small intestine. This part of the digestive system or alimentary canal का ये part है which is the most helpful for absorb the digested food. ठीक है, जो मेजर डाइजेशन हमारा होता है वो कहाँ होता है? स्टोमक में. फिर जो सेमी डाइजेस्टेड फूड है वो कहाँ जाता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में. एंड हियर सेमी डाइजेस्टेड फूड इज गेट कन्वर्टेड इनटू द डाइजेस्टेड फूड एंड मेजर एब्जॉर्प्शन टेक प्लेस. जो भी एब्जॉर्प्शन होता है न्यूट्रिशंस का वगैरह वो सब कहाँ पे हमारा होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन. ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन इज ए ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर और कॉइल्ड स्ट्रक्चर. कॉइल्ड ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर विच इज 6 मीटर इन लेंथ. किसमें होती है? 6 मीटर इन लेंथ. We have a two intestine. One is the small intestine, another one is the large intestine. Small intestine is a tube-like structure in 6 meter length, and large intestine जो होती है वो 1.5 मीटर इन लेंथ होती है. ठीक है, अब जैसे हमारा ये स्टोमक था, here we have the stomach. ये स्टोमक था. अब यहाँ पे हमारा क्या होता है? पेनक्रियाज, जो कि पेनक्रियाटिक जूस सीक्रेट्स करते हैं. और यहाँ पे होता है हमारा गैल ब्लेडर, जो क्या करता है? गैल ब्लेडर इज दी स्टोरिंग दी बाइल जूस सीक्रेटेड बाय दी लीवर. लीवर के द्वारा जो बाइल जूस सीक्रेट्स होता है उसको ये स्टोर करके रखता है. ठीक है, व्हेन दी फूड एंटर्स इनटू दी स्मॉल इंटेस्टाइन, जब ये फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में हमारे क्या करता है? एंटर करता है. तब क्या होता है? तब ये पेनक्रियाटिक जूस और जो बाइल जूस है वो इस साथ में मिक्स हो जाते हैं. ठीक है, mixing of the bile juice and the pancreatic juice. This is the stomach, this is the gallbladder and this is the pancreas. pancreatic juice है वो यहाँ से secretes होता है, bile juice है वो यहाँ से release होता है. bile juice is in the grayish yellow. क्या होता है? grayish yellow होता है. ठीक है, ये दोनों जूस है वो इस जो स्टोमक से डाइजेस्टेड फूड है और अनडाइजेस्टेड फूड है वो एंटर जाता है तो इसके साथ ये मिक्स हो जाते हैं. फॉर ब्रेकिंग दी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल, जो यहाँ पे डाइजेशन नहीं हुआ है उनको डाइजेस्ट करने के लिए ये हेल्प करते हैं. ठीक है, इन दी स्मॉल इंटेस्टाइन. ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, कॉइल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, 6 मीटर इन लेंथ. देन फर्दर इट कनेक्टेड विद दी लार्ज इंटेस्टाइन. कहाँ से कनेक्टेड होती है? लार्ज इंटेस्टाइन से. ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन में वहाँ पे मेजरली क्या होता है? एब्जॉर्प्शन ऑफ दी लिक्विड और दी वाटर. जो वाटर होता है इसका मेजरली एब्जॉर्प्शन होता है. ठीक है, जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो हमारा कहाँ एंटर कर जाता है? लार्ज इंटेस्टाइन. देन आफ्टर द लार्ज इंटेस्टाइन इट गोज इनटू द रेक्टम. ठीक है, जो वेस्ट प्रोडक्ट है, वेस्ट मटेरियल है वो हमारा रेक्टम में स्टोर होता है. देन फाइनली इट एक्सक्रेट फ्रॉम द एनस. एनस के थ्रू ये फाइनली एक्सक्रेट हो जाता है हमारी बॉडी के आउटसाइड में. ठीक है, सो दिस इज द स्मॉल इंटेस्टाइन. ये क्या थी हमारी? स्मॉल इंटेस्टाइन. अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन, द अनडाइजेस्टेड फूड और डाइजेस्टेड फूड गेट एंटर इनटू द स्मॉल इंटेस्टाइन. एंटर हुई ये. देन पेनक्रियाज रिलीज दी पेनक्रियाटिक जूस. क्या रिलीज करता है? पेनक्रियाटिक जूस. एंड फ्रॉम हियर गैल ब्लेडर. गैल ब्लेडर सीक्रेट्स दी और रिलीज दी बाइल जूस सीक्रेट्स बाय लीवर. ये बाइल जूस है वो लीवर के थ्रू सीक्रेट्स होता है और पेनक्रियाटिक जूस है वो पेनक्रियाज के थ्रू सीक्रेट्स होता है. और जो यहाँ पे हमारा गैस्ट्रिक ग्लैंड है इसमें जो जूस सीक्रेट्स हुए थे वो क्या थे हमारे? पेप्सिन और एंजाइम्स, देन HCl एंड दी म्यूकस. ठीक है, ये थे. अब गैस्ट्रिक जूस है वो भी यहाँ पे हमारा फूड के साथ मिक्सड है. एंड पेनक्रियाटिक जूस आल्सो इन मिक्स इन दी फूड एंड बाइल जूस आल्सो मिक्स इन दी फूड. इन स्मॉल इंटेस्टाइन मेजर डाइजेशन टेक प्लेस. क्या होता है? मेजर डाइजेशन टेक प्लेस होता है और एब्जॉर्प्शन टेक प्लेस होता है. क्या होता है? एब्जॉर्प्शन. द सर्फेस ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन कंटेन्स दी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन. किस तरह से? फिंगर लाइक प्रोजेक्शन. इस तरह से ये कुछ प्रोजेक्शन होते हैं विच इंक्रीज दी सरफेस एरिया. क्या करते हैं? सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं. अब देखिए लेट्स टेक ए फाइन मटेरियल एंड कोर्स मटेरियल. कुछ हमारा एक फाइन मटेरियल है, कुछ कोर्स मटेरियल है, तो सरफेस एरिया किसका मैक्सिमम होगा? फाइन मटेरियल का. ठीक है, तो इसी तरह ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है. दीज आर टू इंक्रीज दी सरफेस एरिया. क्या इंक्रीज करते हैं? सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं. एंड दीज आर दी हेल्पफुल फॉर एब्जॉर्बिंग दी न्यूट्रिएंट्स. द डाइजेस्टेड फूड हैव द न्यूट्रिएंट्स and these nutrients are absorbed by the finger like projection called the villi. क्या कहते हैं इसे? विली.
इट इज द विलस, ठीक है। Villi are the finger-like projection on the surface of the small intestine, which helpful for the digest or absorb the nutrients into the digested food. किसके थ्रू से? digested food में से nutrients को absorb जो करता है वो कौन करता है? finger-like projection surface of small intestine called the villi. And these villi are have the blood vessels. क्या होते हैं इसमें? blood vessels होते हैं। इसके थ्रू ये क्या करते हैं? blood में मिक्स करवा देते हैं, ठीक है। The digested food or the absorbed nutrients get mixed into the blood through the blood vessel, ठीक है। blood vessels के थ्रू है वो blood में हमारे मिक्स हो जाते हैं, then further transport to the different body parts. body parts में भी कौन? cell. indirectly कहे तो cell में ये ट्रांसफर हो जाते हैं nutrients for the growth and metabolism और activities of the human body, ठीक है। जो डेली वर्क है हमारा उसको परफॉर्म करने के लिए नीड दी एनर्जी, किसको चाहिए? सेल को। कहाँ से मिलेगी? फूड से। इनडायरेक्टली फूड से, डायरेक्टली न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट इन दी फूड। जो फूड में न्यूट्रिएंट्स हैं वहाँ से एनर्जी मिलेगी सेल को। सो दिस इज हाउ सेल गेट एनर्जी। जो हमारे सेल हैं इनको एनर्जी कैसे मिलती है? इस प्रोसेस से। माउथ से इनटेक किया, इसोफेगस में एंटर हुआ, स्टोमक में एंटर हुआ, स्टोमक से जो डाइजेशन टेक प्लेस हुआ, देन फर्दर इन स्मॉल इंटेस्टाइन आल्सो some digestion take place and the major absorption take place by the use of this pancreatic juice or the bile juice and some gastric juice also, ठीक है। then in small intestine the absorption take place by the help of the villi, finger like projection on the surface of the small intestine. then further इसमें ये कनेक्टेड किससे होते हैं? ब्लड वेसल्स में। ब्लड वेसल्स में ब्लड वेसल्स से कनेक्टेड होते हैं जिनके थ्रू क्या होता है? न्यूट्रिएंट्स है वो डायरेक्टली ब्लड में मिक्स हो जाता है। द न्यूट्रिएंट्स गेट डायरेक्टली मिक्स इनटू द ब्लड। फर्दर जो ब्लड है वो सर्कुलेट होता रहता है हमारे बॉडी में टू द डिफरेंट ऑर्गन ऑफ द बॉडी। देन दीज ऑर्गन आर हेल्प टू ट्रांसपोर्ट द न्यूट्रिएंट्स इनटू द सेल। किसमें? सेल को ये प्रोवाइड कराते हैं न्यूट्रिएंट्स, जिसके थ्रू क्या होती है? सेल को एनर्जी मिलती है। एंड बाय दिस एनर्जी ओनली सेल परफॉर्म इट्स वेरियस एक्टिविटीज फॉर द ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड ऑल मेटाबॉलिज्म एक्टिविटीज, ठीक है। सो दिस इज द स्मॉल इंटेस्टाइन। दिस इज ऑल अबाउट द टुडे सेशन। इन नेक्स्ट सेशन वी विल स्टडी अबाउट द लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में हम फर्दर सेशन में स्टडी करेंगे। थैंक यू स्टूडेंट्स।